हेल्दी ब्रीदिंग ही हेल्दी लिविंग की शुरुआत है और एक हेल्दी रेस्पिरेटरी सिस्टम ही आपको एक्टिव और एनर्जेटिक रखता है। पर आज के पोल्यूटेड एनवायरनमेंट में अपनी रेस्पिरेटरी हेल्थ का ध्यान रखना जरूरी है। इसीलिए आयुर्वेदा सजेस्ट करता है नेचुरल केयर और इसी नेचुरल केयर के साथ बना है जीना सीखो ब्रोंको सिरप। हर्बल गुडनेस के साथ एक ट्रस्टेड आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन। ये थ्रोट इरिटेशन को काम करता है, एलर्जिक रिएक्शंस को कंट्रोल करता है और एंटीऑक्सीडेंट्स के साथ आपके लंग्स को प्रोटेक्शन देता है। बस 5 से 10 मिलीलीटर ल्यूक वार्म वाटर के साथ डेली यूज करें और फील करें नेचुरल ब्रीदिंग कंफर्ट। जीना सीखो ब्रोंको सिरप। अपनी सांसों को दो हर्बल सुरक्षा। ऑर्डर नाउ।